हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आपका अपना चैनल MM मेडिसिन में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त मोनू मलिक आपके साथ एक बार फिर जुड़ा हूँ कुछ नई मेडिसिन के बारे में जानकारी के लिए। दोस्तों, हम आपको मेडिसिन के बारे में जानकारी देते हैं। मेडिसिन को किस प्रकार से लेना है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, क्या इसका लाभ है, किस पेशेंट के लिए है और किस प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल न भूलें और जो पास में घंटी का निशान है उसको दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप उसको अच्छी तरह से देख करके उसका अच्छी तरह से इस्तेमाल करें ताकि अपने आप को और अपने घर परिवार को स्वस्थ रख सकें। दोस्तों, केवल हमारा उद्देश्य यही है कि हम आपको नई मेडिसिन के बारे में जानकारी प्राप्त कराते रहें और आप उसको अच्छी तरह से इस्तेमाल करके अपने आप को और अपने घर परिवार को पूर्णतः स्वस्थ रख सकें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक नई मेडिसिन के बारे में बताएंगे जिसका नाम कोनिल डी सिरप है। दोस्तों, किस पेशेंट के लिए है, किस प्रकार से ये कार्य करती हैं, क्या इसका लाभ है, क्या साइड इफ़ेक्ट है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कोनिल डी किस पेशेंट के लिए है। दोस्तों, अगर आपको सूखी खांसी है या कपोली खांसी है, किसी भी प्रकार की दोनों खांसी के लिए अगर आपको अधिक समस्या हो गई है, अगर मौसम बदलने पर आपको समस्या है, गले में खराश है, आपकी जो समस्या है खांसी बहुत अधिक मात्रा में उठती है, तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन और अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, इसका किस प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है। अगर आपको अधिक खांसी है तो आप इसको 3 टाइम, सुबह, दोपहर, शाम, तीनों टाइम दो जो ढक्कन है या चम्मच है, इसको गुनगुने पानी के साथ इसको मिला करके लेना है खाना खाने के बाद। दोस्तों, अगर आपको समस्या कम है तो आप इसका इस्तेमाल सुबह शाम केवल 2 टाइम ही करें। तो जितना इसमें जो दोस्तों ये सिरप आती है, ये 100 ml की सिरप आती है। बहुत ही इसका ज़बरदस्त रिजल्ट है। बहुत ही ज़्यादा जो इसकी बिक्री है, जो सेल है, इसकी बहुत अधिक मात्रा में होती है। इसीलिए हम आपको इसकी सलाह देंगे कि आपको अगर खांसी है तो आप इसका इस्तेमाल अधिक से अधिक मात्रा में करें। हमें किसी कंपनी से कोई लेना देना नहीं है। बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिजल्ट है। कोनिल डी सिरप आती है, बहुत ही इसका ज़बरदस्त रिजल्ट है, बहुत ही अच्छा है। कोई इसका ऐसा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों, इसको खाली पेट न लें, जिससे आपको हल्का चक्कर आ सकता है या थोड़ी बहुत बेचैनी हो सकती है। इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं होगा। तो हमारे कहने पर केवल इसको खाना खाने के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। जब भी आप कोई सिरप का इस्तेमाल करें तो इस तरह से पूरी हिला करके इसकी जो दवा है, इसकी मेडिसिन है, उसको तोड़ ले जाए। क्योंकि बहुत सी बार ऐसा होता है कि आपकी जो दवा है, जो पानी है वो लिक्विड का ऊपर चले जाता है और जो इसका पाउडर है वो नीचे रहता है। जब आप लेते हैं तो लिक्विड आपके शरीर में पहुंचता है और आपको जो फ़ायदा मिलना था वो नहीं मिलता। तो इस प्रकार से आप का जो इस्तेमाल करने की विधि है वो गलत हो जाती है, जिससे आपका जो रिजल्ट है वो बेहतर नहीं हो पाता। तो हमारा अनुरोध है कि आपको इस प्रकार से हिला करके लेना है तो आपको अधिक फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है, हमारी वीडियो पसंद आती है, तो अपने इस दोस्त को, अपने भाई को, अपने बेटे को जो सब्सक्राइब का निशान है उसको दबा करके सपोर्ट कीजिए ताकि हम आपको नई मेडिसिन के बारे में जानकारी प्राप्त कराते रहें। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।